हाय फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल राहुल इलेक्ट्रिशियन एंड डीटीएच सर्विस। पंखे की छल्ला बड़ा हो जाए तो कैसे कटिंग करते हैं देख सकते हैं। ये हमारे पंखे की छल्ले की कटिंग की मशीन है। इतना बड़ा मशीन हमारा होता है और ये देख सकते हैं, ये हमारा छल्ला पूरा बैठ गया है यहाँ से गोल से। और इस छल्ले को हम कटिंग करने वाले हैं। अभी देखिएगा, आगे वीडियो में हम बताते हैं। देख लीजिए अंकल जी, ये हमारे अंकल जी हैं। ये छल्ले की कटिंग का पूरा व्यवस्था बना रहे हैं। ये क्या कर रहे हैं अंकल जी आप? ये क्या कर रहे हैं अभी आप? इसको सेटिंग किया है। ये देख सकते हैं, अभी ये सेटिंग कर रहे हैं अंकल जी छल्ले की। किस तरह से कटिंग होगा हम आपको दिखाएंगे। ये सीलिंग फैन की छल्ला है। छत का पंखा जब आप खोलिएगा तो उसके अंदर एक छल्ला पाइएगा। ये बड़ा हो गया, ये पंखा जो है आवाज़ कर रहा था, इसके लिए कटिंग करवा रहे हैं हम छल्ला को। देख सकते हैं अभी ये छल्ला पूरे तरीके से एकदम मशीन में बैठ गया है। अंकल जी ये पूरा बैठ गया है ना, सेटिंग हो गया है ना? ठीक है, अब इसका कटिंग चालू करेंगे ना। अब इसका कटिंग चालू करेंगे, देखिएगा आगे वीडियो कैसे होता है कैसे नहीं होता है। देख सकते हैं फ्रेंड, यही टूल है जिससे ये छल्ला पूरा कटिंग होगा। ये देख सकते हैं अभी सेटिंग हो रहा है। देख सकते हैं फ्रेंड, अभी ये छल्ला काटने की मशीन चालू हो गया है।
ये हमारा शायद कट के रेडी हो गया है फ्रेंड। हो गया अंकल जी, अब कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं आएगा। जैसे अभी अभी न्यू खरीद के हम लेके आए हैं और इससे अच्छा कोई भी नहीं कटिंग करके देगा। अभी देखते हैं पंखा में फिटिंग बैठता है या नहीं बैठता है। चलिए लेके चलते हैं। बैठेगा है नहीं? बैठेगा ना अंकल जी? बिल्कुल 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 पंखे में फिटिंग बैठेगा। अंकल जी पूरा प्रॉपर तरीके से बता रहे हैं। देख सकते हैं फ्रेंड, अभी पूरा छल्ला हमारा प्रॉपर तरीके से बैठ चुका है। ये देखिए हमारा घूम रहा है अच्छी तरीके से। चलिए इसका हम पूरा फिटिंग करके चला के दिखाएंगे आपको। देख सकते हैं फ्रेंड, अभी ये पंखा वर्क कर रहा है हमारा।